क्या आप जानते हैं कि अफ्रीका धीरे-धीरे टूट रहा है? यह सच है। अफ्रीका का हिस्सा अलग हो रहा है। दुनिया से आइए जनाते हैं कैसे। इसकी वजह है ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट। यह एक बड़ी दरार है, जहां पृथ्वी की प्लेट्स धीरे-धीरे अलग हो रही हैं। ये प्रक्रिया हर साल सिर्फ कुछ मिलीमीटर से सेंटीमीटर की दर से होती है। इस वजह से यहाँ वोल्केनो, झीलें और भूकंप होते हैं। समय के साथ अफ्रीका का यह हिस्सा एक नया महाद्वीप बन सकता है। धरती हमेशा बदलती रहती है। ये सिर्फ एक नई शुरुआत है और हम इसे देख रहे हैं।